अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, यूनिक वर्ल्ड की इस वीडियो में आज हम आपके लिए लाए हैं एक माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी में पतीरा मेल है जो अच्छे पंच फेस में है और अवेलेबल फॉर सेल है। आरडी गुड फार्म भिवंडी मुंबई से बिलोंग करते हैं और इनके पास में जो ये माशाल्लाह एक बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी का मेल है जो कि अदन तेज पर है। काफ़ी एक्टिव और अग्रेसिव बकरा है और ब्रीडिंग क्वालिटी है माशाल्लाह। जो कोई भाई हमारे ख़रीदना चाहते हैं वो रवि भाई को डायरेक्टली कांटेक्ट करें। अदन तेज पर है। 45 केजी जो है इसका तोला हुआ वेट है और 35 इंच की जो है इसकी हाइट है। तो जो भी हमारे भाई ख़रीदने में इंटरेस्ट रखते हैं वो पर्सनली इन्हें कांटेक्ट करें। पिंक स्किन में माशाल्लाह लेंथ और हाइट अच्छी है और जो भी इंटरेस्टेड है हमारे भाई वो इन्हें पर्सनली व्हाट्सएप या कॉल के ज़रिए से कांटेक्ट कर सकते हैं। इनका नंबर स्क्रीन पर मेंशन कर दिया है। ट्रांसपोर्टेशन की जो सर्विस है ऑल ओवर इंडिया अवेलेबल है। थैंक्स फॉर